स्वागत है जी आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों काफी भाइयों ने कमेंट किया था कि नीशू भाई की दिलों की धड़कन यानी स्वराज 855 का वीडियो बनाओ। तो इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं स्वराज 855। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो चलिए मैं स्टार्ट करते हैं।